तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G मोबाइल फ़ोन और वहीं इन्फिनिक्स नोट 30 मोबाइल फ़ोन। देखने वाले हैं इन दोनों में से किसकी साउंड क्वालिटी बेटर है और किसकी साउंड क्वालिटी में क्या अंतर है। दोनों का साउंड कंपैरिजन कर लेंगे इस वीडियो में। तो फटाफट कर लीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। चलते हैं हम वीडियो की ओर, करते हैं इसका साउंड कंपैरिजन। तो फ्रेंड्स आ गए हमारे फ़ोन में। जैसा कि आप देख सकते हैं एक हाथ में मेरे पास इन्फिनिक्स नोट 30 5G मोबाइल फ़ोन है और वहीं दूसरी तरफ जो मेरे पास इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G मोबाइल फ़ोन जो हमारा रेसिंग ग्रे में आता है। ठीक है, तो इसके अंदर हमने जो है साउंड का जो है कंपैरिजन करेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं बैक साइड में आपको जो है RGB लाइट दिखाई दे रही होगी, हेलियो लाइट, वो आपके इन्फिनिक्स नोट 30 में नहीं मिलती। ऐसी काफ़ी सारी डिफरेंस चीज़ें हैं जो आपको नोट 30 में नहीं मिलती और नोट 40 में मिलती हैं। बाकी दोनों के साउंड के बारे में बात किया जाए तो दोनों में ही आपको ड्यूअल JBL के स्पीकर्स मिल जाते हैं और जो आपका ये वाला है इसके अंदर क्रिस्टल क्लियर जो है साउंड क्वालिटी मिलती है और जो दूसरा वाला है उसके अंदर लाउडनेस जो है काफ़ी अच्छी मिलती है। तो देखेंगे किसमें क्या बेटर है, जो बताया है वही मिलता है कि क्या मिलता है इस वीडियो में। तो फटाफट कर लेते हैं इन दोनों मोबाइल फ़ोन का साउंड कंपैरिजन। तो फटाफट कर लीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ऐसी इंटरेस्टिंग कंपैरिजन्स वाली वीडियोस के लिए। जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों ही फ़ोन के अंदर मैंने यूट्यूब जो है उसको एक्टिवेट कर लिया है। एक्टिवेट करने के बाद जो है मैं पहला जो हमारा ये मोबाइल फ़ोन है इन्फिनिक्स नोट 30 5G, पहले इसके अंदर मैं बारी बारी से जो आपको साउंड की क्वालिटी दिखा दूंगा। अभी देख सकते हैं इन्फिनिक्स नोट 30 वाला जो हमारा मोबाइल फ़ोन है 5G, उसके अंदर पहले साउंड हम एक्टिव करेंगे और देखेंगे इसकी कैसी साउंड क्वालिटी आ रही है। उसके बाद फिर हमारा जो इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G है इसके अंदर देखेंगे, फिर दोनों में साथ में चला के भी कंपेयर करके देखेंगे। पहले जो है मैं इसके अंदर हमारा जो इन्फिनिक्स नोट 30 है उसके अंदर जो है मैंने साउंड प्ले कर दिया, साउंड सुन सकते हैं आप। स्लोली स्लोली जो है मैं इसका साउंड इंक्रीज करूँगा। अब जो हमारे पास ये दूसरा मोबाइल फ़ोन है इसकी भी साउंड क्वालिटी चेक कर लेते हैं इन्फिनिक्स नोट 40 की। उसके बाद देखेंगे किसकी साउंड क्वालिटी ज़्यादा बेटर आ रही है। तो फटाफट हमारा जो ये वाला फ़ोन है इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G मोबाइल फ़ोन, इसको भी मैं एक्टिवेट कर लेता हूँ और इसके अंदर भी जो है वीडियो प्ले कर लेता हूँ। लाला वाला जो सॉन्ग है प्ले कर लेता हूँ, इसकी भी साउंड सुन लेंगे। स्लोली स्लोली जो इसका साउंड है वो भी इंक्रीज़ करेंगे। सुन लीजिए इसका भी साउंड। इसका भी साउंड सुन लिया, मुझे दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस लग रहा है। दोनों को एक बार साथ में भी मैं प्ले कर लेता हूँ और उसका साउंड भी सुन लेंगे साथ में प्ले करने के बाद कैसी क्या साउंड क्वालिटी आती है। और एक के अंदर थोड़ा क्लियरिटी ज़्यादा है और दूसरा जो थोड़ा ज़्यादा लाउड है। चलिए दोनों को साथ में सुनते हैं, देखते हैं किसकी जो साउंड क्वालिटी है कैसी आ रही है।
तो फ्रेंड्स बात करें तो दोनों ही फ़ोन की साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और प्राइसिंग के हिसाब से बात करें तो आपका जो इन्फिनिक्स नोट 30 5G मोबाइल फ़ोन है ये आपका करीब 13 से 14 हज़ार रुपये के अंडर में आ जाता है, 14-15 हज़ार के अंडर में। और यही जो हमारा इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G मोबाइल फ़ोन है वो 18-19 हज़ार का जो है ये आ रहा है। तो साउंड क्वालिटी में मुझे दोनों में ज़्यादा कुछ डिफरेंस पता नहीं चला। जो हमारा इन्फिनिक्स नोट 30 है इसके अंदर जो है लाउडनेस काफ़ी ज़्यादा लगी मुझे, लाउडनेस काफ़ी अच्छी है इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G के मामले में। और यही जो बात करें मैं इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G मोबाइल फ़ोन है इसके अंदर जो क्लियरिटी काफ़ी ज़्यादा थी, साउंड की क्लियरिटी, क्रिस्पीपन ये भी काफ़ी अच्छा था। और इन्फिनिक्स जो नोट 30 है इसके अंदर जो लाउडनेस थोड़ी ज़्यादा लगी मुझे। कि दोनों ही मोबाइल में जो है सेम स्पीकर्स मिल जाते हैं, JBLs के, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, 19-20 का ही अंतर है। बाकी साउंड क्वालिटी के मामले में दोनों बराबर है, मुझे ज़्यादा कोई अच्छा नहीं लगा, ज़्यादा कोई ख़राब नहीं लगा। बस हल्की सी जो है इन्फिनिक्स नोट 30 की जो साउंड क्वालिटी है उसके अंदर जो लाउडनेस थोड़ी ज़्यादा लगी और इसके अंदर जो क्लियरिटी काफ़ी अच्छी लगी। कम प्राइस में अगर आपको तेज़ साउंड चाहिए तो आप इन्फिनिक्स नोट 13 5G को ले सकते हैं। और अगर आपको क्रिस्पी साउंड और क्लियरिटी वगैरह अच्छी चाहिए, इससे अच्छी चाहिए इन्फिनिक्स से नोट 30 से, तो आप इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G को ले सकते हैं। मुझे जो है जिसकी अच्छी लगी वो इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो 5G की अच्छी लगी। थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है लेकिन साउंड भी जो है वो क्लियरिटी काफ़ी अच्छी है। आपको कौन सा अच्छा लगा हमें ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तो फटाफट कर दीजिए वीडियो को शेयर, जो भी कंफ्यूज है इन दोनों फ़ोन में से कौन सा ले।